Please subscribe and press the bell icon. It sends you notifications. Technology. सो गाइज आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं बजाज पल्सर 220F के रिव्यू के बारे में। हम रिव्यू करने हैं यहाँ पर बजाज की शोरूम में आए थे, तो इस बाइक के बारे में हम टोटल रिव्यू बताएंगे आपको कि बाइक कैसी है। सबसे पहले तो आप इसकी ओवरऑल लुकिंग देख लीजिए। तो शोरूम के बाहर ये खड़ी हुई थी, तो आपको अब साइलेंसर दिखाते हैं। इस साइलेंसर की डिज़ाइन कुछ इस टाइप से दी गई है ताकि इसकी आवाज़ अच्छी आए। यहाँ पर आप 220F की स्टिकरिंग देख सकते हो। अब आपको हम दिखाएंगे इसकी सीट, जो कि स्प्लिट सीट टाइप्स है, तो आप इसकी सीट भी एक बार देख लीजिए। तो ये देखो स्प्लिट सीट टाइप है। अब यहाँ पर देखो पल्सर लिखा हुआ है। अब लेके चलते हैं इसकी मीटर की तरफ। तो इसकी डिजिटल मीटर में डिजिटल प्लस एनालॉग मीटर है, जो कि बहुत ही अच्छा मीटर है। पर यार इसका जो आगे का ये हैंडल है, ये बहुत ज़्यादा दिक्कत करता है क्योंकि ये ज़्यादा हैवी लुक में आ जाता है। अब हम आपको इसके फ्रंट लुक दिखाते हैं। तो फ्रंट लुक में आप देख सकते हैं ये इसका फ्रंट हो जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी और इंटरेस्टिंग लुकिंग देता है। दिखने में तो यार गाड़ी इस मॉन्स्टर की तरह लगती है कि यार लुक लाइक ए मॉन्स्टर बाइक है बिल्कुल। और लॉन्ग टूर के लिए बाइक बहुत अच्छी है। अगर आप लॉन्ग चलाना चाहते हो तो इसमें इंजन भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिया गया है, जो कि जल्दी गर्म नहीं होता, आराम से लॉन्ग चलता है। अब बात करते हैं एक बार इसकी साइड की प्रोफाइल दिखाते हैं हम आपको। तो आप देख सकते हैं इस बाइक के अंदर यार 220 सीसी का इंजन है, जो कि 14 bhp की पावर आपको प्रोवाइड कराता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। क्या इतने अच्छे सीसी का इंजन इसके अंदर कंपनी ने प्रोवाइड कराया ताकि आप इसको लॉन्ग टूर पे आराम से यूज़ कर सकते हो। बाइक बहुत ज़्यादा अच्छी है। आप इस बाइक की इंजन की क्वालिटी देख सकते हो, क्योंकि इंजन इसका DTSI इंजन है। और आप अगर इस बाइक को परचेज़ करना चाहते हो तो परचेज़ कर सकते हो, क्योंकि यार ये बाइक बहुत ज़्यादा मार्केट में बिक रही है।